السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا، عظمت اور بزرگی، کبریائی اور بڑائی، تعریف و توصیف اللہ رب العزت کے لائق و زیبا ہے، جس کی نعمتیں بے شمار ہیں، جس کے احسانات انگنت ہیں، اور اس کی نعمتوں اور احسانات میں سے اس کا بہت بڑا احسان، اس کی بہت بڑی نوازش، اس کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے اپنی کتاب مجید قرآن کریم سے ہم کو نوازا، اپنا کلام ہم کو عطا فرمایا، اپنے نبی کے ذریعے اس کلام کی تشریح اور تبیین فرمائی. اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس کتاب پر ایمان لانے والا بنایا. اللہ تعالیٰ کا مزید بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ آج کی مجلس میں ہم اللہ کی اس عظیم کتاب کو سمجھنے کے لیے، اس کی معانی کی گہرائی میں اترنے کے لیے، اس کتاب میں غور و تدبر کرنے کے لیے، اس میں اپنی اس کی نور سے اپنے دل کو، اپنے دماغ کو منور کرنے کے لیے ہم موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو اخلاص عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارا اس مجلس میں جو جمع ہونا ہے اس کو قبول فرما لے، اس کو ہماری نیکیوں کے پڑھنے میں وزن کا باعث بنائیں. اللہ رب العالمین قرآن کو ہمارے دلوں کا نور بنا دے، ہماری راحت و سکون کا ذریعہ بنا دے، ہمارے غموں کو دور کرنے والا بنا دے. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کے کو سمجھنے والا بنائیں، اس کے نظام کو، اس کے حکام کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے والا بنائیں، قرآن کے قانون کو اپنی زندگی کا دستور بنانے والا بنائیں. اللہ تعالی ہمارے معاشرے کو قرآن کا معاشرہ بنا دے، اور قرآن کے جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ہمارے کندھوں میں رکھے ہیں اللہ تعالیٰ ان حقوق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ایک ہفتے کے گیپ کے بعد میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں قرآن مجید کی تفسیر لے کر کے، اور شروع میں ہی میں یہ وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ طبیعت میری مکمل طور پہ ابھی ٹھیک نہیں ہوئی ہے، لہٰذا آج کا جو ہماری جو آج کی کلاس ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک ہی گھنٹہ تک چلے گی. 9:30 کے قریب ہم نے شروع کیا ہے، 10:30 کے قریب ان شاء اللہ تعالیٰ آج کی کلاس ہم ختم کر دیں گے، اور یہ سلسلہ 3-4 ہفتوں تک چلے گا. پھر ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہمارا پرانا وقت ہے، جو پرانا معمول ہے، اس پر ہم دوبارہ لوٹیں گے. سورہ بقرہ کی تفصیل چل رہی تھی، اور سورہ بقرہ میں خاص طور پہ جو منافقین کی صفات اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں، ان منافقین کی صفات کا کیا بات کی بات چل رہی تھی کہ منافقین کا کردار کیا ہے. اور یہ بات میں پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ منافقین کے کردار پر قرآن مجید بہت تفصیل سے گفتگو کر رہا ہے، کیونکہ منافق جو ہے وہ کسی بھی مسلم معاشرے کے لیے سب سے خطرناک قسم کا طبقہ ہے. کافروں سے بھی مسلمانوں کو خطرہ ہوتا ہے، مشرکین سے مسلمانوں کو خطرہ ہوتا ہے، لیکن جو خطرہ منافقین سے ہوتا ہے، اپنے درمیان میں جو ہمارے چہرے میں، ہمارے کپڑوں میں، ہمارے حلیے میں، ہمارے ناموں سے ملتا جلتا جن کا نام ہوتا ہے، پر وہ ہمارے نہیں ہوتے، وہ ہمارے درمیان میں رہ کر کے کافروں کے ایجنڈے کے تحت کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ ہم کو جتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں، ایک کھلا ہوا دشمن وہ نقصان نہیں پہنچا سکتا. اس لیے منافقین کی کردار کو قرآن مجید کے آغاز ہی میں اللہ رب العالمین نے بہت تفصیل سے بیان کر دیا ہے، اور اس سے آپ کو سمجھ میں آ سکتا ہے کہ منافقین کو پہچاننا، ان کو جاننا، ان کی شر سے، ان کے شرارت سے، ان کے فتنوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا کتنا ضروری ہے. بھی قرآن مجید کا آغاز ہو رہا ہے، یعنی ایک ہدایت کا طالب ابھی اس نے اللہ کی کتاب پڑھنا شروع کی ہے، اور ابتدائی میں اس کو ایک کیریکٹر بہت اچھے سے یاد دلا دیا جا رہا ہے کہ اس کیریکٹر کو اپنے ذہن میں رکھو، اس سے تم کو بچنا ہے، اس کیریکٹر سے بھی بچنا ہے کہ کہیں تمہارا کردار ان کے کردار کی طرح نہ ہو جائے، اور اس کردار کے جو لوگ معاشرے کے اندر پائے جاتے ہیں ان سے اپنے آپ کی حفاظت کرنی ہے، کیونکہ یہ تم کو بڑا نقصان پہنچانے والے، یہ تمہارے زیادہ بڑے دشمن ہیں، ان سے اندیشہ اس بات کا زیادہ ہے کہ تم کو کوئی تکلیف پہنچے. تو ایک ہدایت کے طالب کے لیے، ایک کیونکہ قرآن مجید اللہ بندہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت طلب کرنے کے لیے پڑھ رہا ہے، تو اس کو آغاز ہی میں اس کریکٹر سے متنبہ کر دیا گیا ہے، اس کو ایک ہوشیار کر دیا گیا ہے کہ اپنے آپ کو بھی بچاؤ کہ کہیں تم اس کردار والے نہ بن جاؤ، اور اپنے معاشرے میں بھی ایسے کردار کے لوگوں پہ نگاہ رکھو، اور ان سے اپنے ایمان کی سلامتی کی فکر کرو. تو ان کی بہت ساری صفات بیان کیے گئے پچھلی آیتوں کے اندر، یہاں بھی ایک کردار کے ان کا ایک بڑا اہم پہلو جو ہے وہ
सामने आ रहा है कि मुनाफिकाना किरदार क्या होता है, जो मुनाफिक होता है उसका कैरेक्टर क्या होता है, वो अल्लाह ताला एक बड़ी खूबसूरत अंदाज में अल्लाह ताला यहाँ पर पेश फरमा रहे हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 14 है और यहाँ से हम आज की अपनी इस तफसीर की क्लास का आगाज कर रहे हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं, पहले हम एक लघुवी तर्जुमा पहले देख लेते हैं। वइज़ा लकुल लदीना आमनु कालू आमन्ना, वइज़ा और जब लकु ये लोग यानी जिनका जिक्र चल रहा है जो मुनाफिकीन है जो कहते हैं कि हम ईमान लाए हालांकि वो ईमान नहीं लेकर के आए, जिनसे कहा जाता है कि सहाबा की तरह ईमान लाओ जैसे लोग ईमान लेकर के आए, तो वो कहते हैं हम बेवकूफों की तरह ईमान नहीं लाएंगे। और जो अहले ईमान को और अल्लाह ताला को धोखा देना चाह रहे हैं उनके बारे में बात हो रही है। फरमाया इज़ा लकुल लदीना आमनु, ये लोग जिनका जिक्र गुजर चुका है ये जब मिलते हैं किन लोगों से, अल्लदीना आमनु उन लोगों से मिलते हैं जो ईमान ले आए यानी सहाबे किराम, एक तरह से ये सहाबे किराम के ईमान की गवाही भी यहाँ पे दी जा रही है कि ये लोग ईमान ले आए। कालू आमन्ना, तो जब ईमान वालों से मिलते हैं जो ईमान ला चुके हैं जब उनसे इनकी मुलाकात होती है मुकाबला होता है सामने उनके आते हैं, मुलाकात जिसको हम कहते हैं सामना होना किसी के, मुलाकात करना किसी से, कालू आमन्ना तो उनसे तो ये कहते हैं आमन्ना हम ले आए ईमान, उनको इत्मीनान दिलाते हैं कि हमारे बारे में फिक्र ना करें हम ईमान ले आए हैं हम ईमान के अंदर दाखिल हो गए। वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, लेकिन जब ये लौट करके अकेले में अपने शैतानों से मिलते हैं, ये बड़ा खूबसूरत सा एक जुमला अल्लाह ताला ने फरमाया कि वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, एक जुमले में दो जुमले कह दिए गए, पहला कि ये जिनके पास जाते हैं ये इनके शैतान हैं, इनके सरदार इनके बड़े लोग जो इनके बहुत करीबी हैं जो इनके सरदार हैं ये रुसुल कुफार हैं, जब उनके पास जाते हैं कालू इन्ना माकुम तो अपने शैतानों से कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ हैं, यानी जब ये ईमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ले आए, लेकिन जब लौट करके अपने बड़ों के पास जाते हैं जो इनके सरदार हैं चाहे वो मुनाफिकीन में से हों चाहे वो मुशरिकीन में से हों चाहे वो यहूद में से हों, तो जाहिर सी बात है इनसे सवाल किया जाता है कि भाई क्या मामला है, तुम तो बड़े ईमान के दावेदार बन रहे हो, आजकल तुम्हारी बड़ी सांठगांठ चल रही है मुसलमानों के साथ, बड़ा तुम नमाजें मस्जिद में पढ़ रहे हो और बड़ा तुम ईमान का दावा किए जा रहे हो रसूल के सामने, क्या मामला है तुम्हारा, तो कहते हैं इन नमाकुम में डरने की बात नहीं है, इन नमाकुम हम तो आपके साथ हैं, हमारा असल ताल्लुक तो आपसे है, असल रिश्ता तो आपसे है, हम तो असल में आपके लोग हैं, इन नमा नहनु मुस्ताज़ियून, वो मुसलमान उनसे तो हम बस इस्तेहजा कर रहे हैं, उनकी तो बस जो मॉकिंग बोलते हैं ना उनका तो हम बस मजाक उड़ा रहे हैं, उनसे तो हम बस खेल कर रहे हैं, उनका तो हम बस एक उनको बस उल्लू बना रहे हैं, उनको बेवकूफ बना रहे हैं, असल तो हमारा ताल्लुक आपसे, हम तो आपके लोग हैं। तो ये मुनाफिकीन का एक किरदार और उनके किरदार यानी एक सबसे बड़ा किरदार जो उनके किरदार की एक सबसे बड़ी खामी होती है वो बयान की गई। पहली खामी यानी इस आयत को पढ़ करके मुनाफिक का जो कैरेक्टर सामने आता है वो क्या आता है कि मुनाफिक जो है ना वो जुलवजहैन, टू फेसेस जिसके होते हैं, दो चेहरों वाला, तो मुनाफिक जो है ना वो दो चेहरों वाला होता है, वो हर उसका अपना कोई उसूल नहीं होता, उसका अपना कोई जाब्ता नहीं होता, उसका अपना कोई दीन नहीं होता, उसका अपना कोई मसलक नहीं होता, वो सिर्फ मसलके मफाद का पैरोकार होता है, फायदे का मसलक, बस उसका जो फायदा जहां उसका फायदा वही उसका मसलक। तो जैसे काफिर भी होते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन बहुत सारे काफिर कैसे होते हैं, बहुत उसूल पसंद, ठीक है वो कुफ्र पर है लेकिन कुफ्र पर भी उनका ईमान यकीन के साथ है, कि कुफ्र पर है लेकिन डटे हुए उनके लिए, यानी वो उस कुफ्र पर इस हद तक ईमान ले आए हैं और उनका यकीन इस हद तक के है कि वो उसके लिए अपनी जान कुर्बान करने को तैयार, अपना माल कुर्बान करने को तैयार, अपनी औलाद कुर्बान करने को तैयार, लेकिन बहुत उसूल पसंद। तो एक मुशरिक होता है पर वो भी उसूल, कम अज कम उसकी शख्सियत में एक चीज तो होती है कि जिस नजरिए पर वो ईमान रखता है उस पर वो इतना पुख्ता जमा हुआ है कि उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, और उस नजरिए पर उसका ईमान इतना पुख्ता है कि फिर वो उसके लिए कुर्बानियां भी देगा, वो अपनी जान की बाजी लगा देगा, वो अपने माल की बाजी लगा देगा, वो अपने वक्त की बाजी लगाएगा, अपनी नस्लें कुर्बान कर देगा, उसूल पसंद है। मुशरिक कम से कम ये होता है कि उसूल पसंद होता है, जैसे अबू जहल है और बहुत सारे मुशरिकीन है कि भाई एक नजरिए पे अगर वो ईमान ले आए तो फिर उसके लिए उनको जान भी देना पड़े तो कबूल है, वो जंग में आए लड़ करके मारे गए अपनी जान का दे देना उनको कबूल है, लेकिन अपने कम अज कम उनका एक उसूल है, एक मजहब है। और मुनाफिक का जो किरदार होता है ना वो उसका कोई उसूल नहीं होता, उसका कोई जाब्ता नहीं होता, उसकी जिंदगी में उसका मजहब होता है फायदे का मजहब, बस उसका फायदा उसका पेट उसके मफादात ही उसका मजहब होते हैं, इसलिए फायदे के हिसाब से वो अपना मसलक अपना मजहब चेंज करता रहता है। ईमान वालों के पास फायदा देखता है तो उनकी हाँ में हाँ मिलाना शुरू कर दिया, हम तो बहुत ईमान ले आए और अल्लाह के रसूल के हुजूर में हाजिर होकर के कहते हैं कि वो नशहदु इन्नकल रसूलुल्लाह, हम गवाह देते हैं गवाही देते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं,
और बड़ी बड़ी ईमान की दावेदारी वाली बातें करता है। इतना बड़ी बड़ी सलखूकुम बि अलसिनतिन हिदाद, कुरान मजीद ने एक जगह कहा कि ये ऐसे मिलेंगे एकदम तेज जबान वाले, जिन जबान की तेजी के साथ मिलेंगे। तो जब वो मुसलमानों के साथ होते हैं और अहले ईमान के साथ होते हैं, खास तौर पे वो अहले ईमान जो बारोब जिनकी शख्सियत थी, जो एक ताकत कुव्वत वाले लोग थे, उनसे जब मिलते हैं जो एक बड़ी शख्सियत, जैसे हजरत अबू बकर हैं, हजरत उमर हैं, तो इनका एक बड़ा मर्तबा था मुसलमानों में, तो उनकी कुर्बत हासिल करने के लिए और उनको ये यकीन दिलाने के लिए कि भाई हम ईमान लेकर के आ गए, तो उनके सामने ईमान की दावेदारी की बड़ी बड़ी बातें करते हैं। अल्लाह के रसूल के सामने होते हैं तो बड़ी ईमान की दावेदारी की बातें करते हैं, लेकिन जैसे ही अकेले में अपने शैतानों से मिलते हैं, उनके अपने सरदार जब आ जाते हैं और इनके सरदार पूछते हैं भाई तुम तो नमाजी भी पढ़ने लगे, तुम तो बड़े अहले ईमान के साथ मिलजुल रहे हो, उनके साथ जंगों में भी जा रहे हो, क्या मामला है तुम्हारा? हम तो बस उनका ठट्टा कर रहे हैं, उनका मजाक उड़ा रहे हैं, मॉकिंग कर रहे हैं, उनको धोखा दे रहे हैं, उनको गुमराही में रखे हुए, हम तो असल में आपके साथ हैं, हमारे हमारी नुसरत, हमारी मदद, हमारी कुव्वत सारी आपके लिए है। जैसे वो जो है वो गालिबन खजरज के जो मुनाफिकीन थे, अब्दुल्लाह इब्न उबई वगैरह, तो जब एक यहूदी कबीले के बारे में ये बात आई कि शायद जंग हो जाए तो ये खूब चढ़ाते रहे कि तुम लड़ लेना हम तुम्हारे साथ में, हाँ, लेकिन कोई साथ देने वाले नहीं। तो मुनाफिक की कैरेक्टर की एक बड़ी जो है खामी यहाँ पर बयान की गई है, मुनाफिकाना किरदार। और ये किरदार जो है वो ठीक है, ये खबर बयान की जा रही है उस जमाने की मुनाफिकीन की, लेकिन ये मुनाफिकाना किरदार हर दौर में मुस्लिम उम्मा के अंदर कुछ लोगों के अंदर पाया जाएगा कि वो मुसलमानों में आएंगे तो मुसलमानों वाली बात करेंगे, काफिरों में जाएंगे तो काफिरों वाली बात करेंगे, काफिरों को यकीन दिलाएंगे कि हम तुम्हारे साथ हैं, मुनाफिकों को यकीन दिलाएंगे कि हम तुम्हारे साथ हैं। तो जुल वजहैनी, टू फेसेस, दो चेहरे वाला होना और कोई अपना उसूल जाप्ता ना होना, बस अपने मफादात का गुलाम होना, अपनी शहवतों का गुलाम होना, अपने फायदों का गुलाम होना, जिस तरफ फायदा दिखा उस तरफ मुड़ जाना, ये मुनाफिकीन का किरदार है। यानी जिसको हमारे यहाँ उर्दू में एक लफ्ज कहा जाता है ना, बिन पेंदे का लोटा, कि उसका कोई पेंदा नहीं है, आप जिस तरफ वजन डाल दें उस तरफ वो लुढ़क जाएगा। तो मुनाफिक का जो किरदार होता है वो भी बिन पेंदे के लोटे की तरह होता है, इधर वजन डाल दिया तो इधर लुढ़क जाएगा, उधर वजन डाल दिया तो उधर लुढ़क जाएगा। यानी जिस तरफ उसके मफादात का वजन ज्यादा है उधर लुढ़क जाएगा, उसका अपना कोई उसूल ज़ाब्ता नहीं होता, उसका अपना कोई मसलक नहीं होता। और ऐसे लोग फिर जबान के बड़े तेज होते हैं, क्योंकि ये इनको यकीन दिलाना होता है हर तबके को कि हम तुम्ही में से हैं, तो ये जबान के बड़े तेज होते हैं, सबको यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं, चर्ब जबान होते हैं ये। अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के बारे में इसलिए कुरान मजीद में कहा कि कैसे वो कुरान की आयत है कि वहीं यकूलु तस्मा लिकौलिहिम, जब ये बात करते हैं तो इनकी बात सुनिए आप, यानी बात ऐसी करेंगे जैसे लगेगा कि इनकी बातों से ये आसमान और जमीन को चीर देंगे, ऐसी बात करते हैं। तो बात करने में बड़े तेज होते हैं क्योंकि उनको बात, क्योंकि मुनाफिकीन के पास सिर्फ बात ही होती है। एक तो होता है ना कि आदमी का किरदार उसके अंदर वजन डालता है, तो किरदार तो इनके पास होता नहीं, इनके पास होती है सिर्फ बातें। तो बात करने में इनका कोई सानी नहीं होता, बात ऐसी करते हैं, इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि सबसे ज्यादा मुझको तुम पर खौफ है कुल्लू मुनाफिकिन जो लिसान, ऐसे मुनाफिक का जो लिसान वाला हो, जबान का माहिर हो। तो एक तो मुनाफिक है, फिर उसको अपने निफाक पर जो पर्दा डालना है वो जाहिर सी बात है जबान ही का पर्दा तो डाला हुआ है उसने, निफाक को छुपाने के लिए उसने जो पर्दा डाला हुआ है वो तो जबान ही का डाला हुआ है। तो जबान के बड़े तेज होते हैं, किरदार तो इनके पास है ही नहीं, इनके पास सिर्फ जबान है, और वही जबान जो है वो इनकी हिफाजत करती है, इनको दोनों तरफ से फायदा उठाने के लिए जरूरी है कि इनके चेहरे पर नकाब पड़ा रहे। असली चेहरा जो है वो इनका वो ना ऐसा है ना वैसा है, ना ये अहले ईमान में सही, ना ये अहले कुफर में सही, किसी में ये मतलब ये अस हकीकत में इनकी हमदर्दियां ना इनके साथ है ना इनके साथ है, ये तो अपने मफादात के गुलाम है, लेकिन क्योंकि इनके पास अपने बद किरदारी को और अपनी मफाद परस्ती को छुपाने का एक ही जरिया है जबान, तो ये जबान के बड़े तेज हैं, जबान से इनको भी यकीन दिलाएंगे कि हम तुम्हारे साथ हैं, जबान से उनको भी यकीन दिलाएंगे कि हम तुम्हारे साथ हैं। असलन ये किसी के साथ नहीं होते, ये किसी के साथ नहीं होते। ये कुरान मजीद में इंशाल्लाह सूरह मोमिनून जब तफसीर में आएगी तब आपको और वो कैरेक्टर खुल करके उनका सामने आएगा। तो एक तो ये इनके किरदार की ये बात दिखाई गई, इनका चेहरा जो है वो दो चेहरे वाले होते हैं, हर और हर आदमी के लिए अलग चेहरा इनके पास होता है, हर तबके के लिए अलग चेहरा उनके पास होता है। तो फरमाया वईदा लकुल, अच्छा एक सिफत इनकी है, और दूसरी सिफत है तजब्जुब, यानी ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ जो है
लोगों को दो चेहरे में लेकर के आते हैं। खुद इन मुनाफिकीन की एक बहुत बड़ी तादाद थी जो खुद ही नहीं समझ पा रहे थे कि क्या करना है। कई यानी कभी इनका दिल इस तरफ मायल हो जाता था, कभी उनका दिल उस तरफ मायल हो जाता था। कभी उनको लगता था मुसलमानों को नुसरत और मदद मिल रही है, कामयाबी उनके साथ रहने में है, फतेह उनको मिलेगी, कामयाब हो जाएंगे, तो उनकी तरफ लुढ़क जाते थे। कभी इनको लगता था नहीं, मुशरिकीन गालिब आएंगे। इनकी दूरंदेशी इनको समझाती थी कि मदीना में मुसलमान का कोई ठिकाना नहीं है, आखिरकार इस्लाम खत्म हो जाने वाला है, गालिब मुशरिक आने वाले, गालिब यहूदियों को वही गलबा मिलने वाला है। तो ये तजब्जुब में, क्योंकि इनका अपना तो कोई उसूल था नहीं, फायदे थे और मुस्तकबिल में फायदा किसके पास है वो चेंज होता रहता था। कभी ऐसा होता था कि मुसलमानों की कुव्वत शान और शौकत बढ़ जाती थी, उनको लगता था कि मुस्तकबिल इनके साथ है तो इस तरफ चले जाते थे। कभी ऐसा लगता था वक्ती तौर पे कि मुशरिकीन को और यहूद को फतेहयाबी मिल जाएगी, नुसरत मिल रही है उनको और वो जंग में गालिब आ जाएंगे और मुसलमान खत्म हो जाएंगे, तो उनकी तरफ लौट जाते थे। खासतौर पर मदीना का जो दौर फतेह मक्का से पहले का है वो बहुत अनप्रिडिक्टेबल था, उसको कोई प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल था। कभी मुसलमानों को गलबा मिल गया गजवे बद्र में, फिर उहद में मुसलमानों को जरा सा एक जो है वो नुकसान पहुंचा, फिर उसके बाद कई जंगों में फिर मुसलमानों को गलबा मिला, गजवे अहजाब में तो ऐसा लगा कि मुसलमान खत्म ही हो जाएंगे। तो वो क्योंकि जो पावर का जो बैलेंस था वो यहाँ वहां होता रहता था, कभी पावर इस तरफ ज्यादा आ गया, कभी पावर इस तरफ ज्यादा आ गया, तो वो क्योंकि पावर जो है वो बैलेंस उसका बिगड़ता बढ़ता रहता था, तो इनका भी ईमान जो है ना, इनकी भी हमदर्दियां, इनकी भी ताल्लुकात बनते बिगड़ते रहते थे। इनका वो क्योंकि इनका अपना तो कोई उसूल नहीं है ना, जो अहले ईमान ईमान लेकर क्या, उनका तो मसला ही नहीं था कि भाई हम ईमान लेकर क्या है कि यहाँ पे फायदा और नुकसान हमको लेना देना नहीं है, हम तो ईमान के रास्ते से नहीं हटने वाले, नुसरत मिलेगी तो गाजी है, शिकस्त मिलेगी तो शहीद है, तो इनको तो कोई मसला ही नहीं था। काफिरों का भी जो एक अपना तबका था वो अपने में मगन था, पर ये तो हालात का रुख देख करके बदलने वाले लोग है ना, ये हालात का रुख देख करके फैसला करने वाले। तो कभी ऐसा लगता था कि मुसलमानों का पड़ रहा भारी हो रहा है तो इस तरफ झुक जा रहे हैं, कभी जो है लग रहा है काफिरों का पड़ रहा भारी हो रहा है तो इस तरफ झुक जा रहे हैं। अब इनको खुद समझ में नहीं आ रहा कि हमको जाना कहाँ है, मुजब्ज़िबीना बैला दालिक ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, कि वो तजब्जुब में पड़े हुए इधर जाना है या उधर जाना है, लेकिन ये ना इधर जा रहे ना उधर जा रहे हैं। ये तजब्जुब कन्फ्यूजन, ये एक ये इसी आयत से मुनाफिकीन के किरदार की एक और खामी पता चलती है कि वो बदतरीन दर्जे में कंफ्यूजन के शिकार हैं। भी आगे भी ये बात आएगी कि वो जैसे अंधेरे में आदमी, उसको समझ में नहीं आ रहा कहाँ जाना है। अब जाहिर सी बात है कोई आलिमुल गैब तो है नहीं, मुस्तकबिल का तो इनको पता नहीं कि मुस्तकबिल में किसके हाथ में अरब की जिमाम आने वाली है, किसको फतेहयाबी मिलने वाली है, कौन फायदे में रहने वाला है, कौन जंग में शिकस्त खा गए, तो उनको नहीं पता है। अब वो अंधेरे में टामक हुई है मारे, उनको समझ में नहीं आ रहा कि मुसलमानों का साथ देना है कि काफिरों का साथ देना है, ऐसा ना हो कि गलत पार्टी का साथ दे दें और उसके बाद उसको शिकस्त मिल जाए। तो एक उनकी शख्सियत में ये बात भी कि तजब्जुब का शिकार है कि जाए किसकी तरफ। अहले ईमान को बोलते हैं हम तुम्हारी तरफ है, काफिरों को बोलते हैं हम तुम्हारी तरफ है, ये है किसी की तरफ भी नहीं, ये किसी की भी तरफ नहीं है ना, ये अहले ईमान की तरफ है ना काफिरों की। अच्छा, ये मुनाफिकीन की तीसरी सिफत भी बल्कि इससे पता चलती कि मुनाफिक किसी का नहीं होता। मुनाफिक जो है ना वो किसी का नहीं होता, ना वो अहले ईमान का होता है ना अहले कुफर का होता है, वो किसी तबके का नहीं होता, वो सिर्फ अपने अपनी ख्वाहिशात का गुलाम होता है, वो सिर्फ अपना फायदा देख रहा होता है। मुनाफिक आपके साथ उस वक्त तक रहता है जब तक उसको आपके साथ रहने में अपना फायदा महसूस होता है। जहां उसको ये महसूस होता है कि आपके साथ में अब फायदे की बजाय नुकसान होने वाला है, वो आपका साथ छोड़ देता है। तो मुनाफिक की एक सिफत ये, बल्कि हम इसको लिख लेते हैं यहाँ पर ना, क्योंकि जो कुरान मजीद पढ़ते हुए जो ये एक बात पता चलती है इस आयत से कि मुनाफिक जो है वो किसी की भी तरफ नहीं होता। ये यकीन दिला रहा है दोनों को कि हम तुम्हारे हैं, पर ये दोनों के नहीं। जैसे वो सूरह मुनाफिकून ही की आयत में है कि वो मुनाफिकीन जो है ना यहूदियों से बाकायदा वादा कर रहे थे लयखरुजन्नमाकुम, कैसे कुरान की आयत है कि अगर ये बाहर, यानी यहूदियों से कहते थे कि तुम लड़ो मुसलमानों से और हम तुम्हारे साथ आकर के लड़ेंगे, जब तुम मुसलमानों से जंग होगी हम तुम्हारा साथ देंगे, हाँ, और तुम्हारी लड़ाई में तुम्हारे साथ शरीक होंगे, लेकिन ये नहीं होने वाले, ये हुए भी नहीं। यानी इन्होंने यहूदियों को चढ़ाया। एक मिनट में वो आयत देख लेता हूँ कुरान मजीद की, वो बड़ी प्यारी आयत है और उससे जो है वो एक मुनाफिकीन के किरदार का एक पहलू सामने आता है। ये देखिए कुरान की इस आयत की मैं बात कर रहा हूँ, इससे मुनाफिकीन का एक किरदार पता चलता है। أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نَافَقُوا يَقُولُونَ لِإِخْوَانِهِمُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَئِنْ أُخْرِجْتُمْ لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ
وَلَا نُطِيعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا وَإِنْ قُوتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ لَئِنْ أُخْرِجُوا لَا يَخْرُجُونَ مَعَهُمْ وَلَئِنْ قُوتِلُوا لَا يَنْصُرُونَهُمْ وَلَئِنْ نَصَرُوهُمْ لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يُنْصَرُونَ. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الم تر الی الذین نافقوا, کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے نفاق کیا, جو منافق ہو گئے. یقولون لاخوانہم, یہ اپنے بھائیوں سے, کون سے بھائی؟ الذین کفروا, جن لوگوں نے کفر کیا, من اہل الکتاب, اہل کتاب میں سے, یعنی یہود. ان یہودیوں سے انہوں نے کیا کہا؟ لئن اخرجتم لنخرجن معکم, کہ تم جنگ کے لیے باہر تو نکلو, تم نکلو گے جنگ کے لیے, لنخرجن معکم, تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکلیں گے. ولا نطیع فیکم احدا ابدا, اور تمہارے معاملے میں ہم کسی کی اطاعت نہیں کریں گے, کوئی ہم کو لاکھ روکے لیکن ہم نہیں مانیں گے اور ہم تمہارے ساتھ جنگ لڑیں گے. وان قتلتم لننصرنکم, اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم تمہاری مدد کریں گے. واللہ یشہد انہم لکاذبون, اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ جھوٹے ہیں. یہ جو اپنے اہل کتاب بھائیوں سے دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم تمہاری مدد کریں گے, واللہ یشہد, اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. لئن اخرجوا لا یخرجون معہم, اگر یہ نکل بھی گئے اہل کتاب لڑنے کے لیے, لا یخرجون معہم, تو یہ منافقین ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے. ولئن قوتلوا لا ینصرونہم, اور اگر ان سے لڑائی کی گئی تو یہ ان کی مدد بھی نہیں کریں گے. ولئن نصروہم, اور اگر یہ مدد بھی کر دیں, لیولن الادبار, تو یہ پیٹ پھیر کر کے بھاگ جائیں گے. مدد کرنے آئے بھی تو زیادہ ٹکیں گے نہیں. ثم لا ینصرون, پھر ان کی اپنی خود کی مدد نہیں کی جائے گی. تو یہ دیکھیے, یہ ایک منافق کا کردار ہے کہ منافق جو ہے نا وہ لاکھ یقین دلا لے اہل کتاب کو اور اپنے سرداروں کو کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, حتیٰ معاملہ یہ ہے کہ اپنے سرداروں کے ساتھ بھی نہیں ہے, نہ یہ اہل ایمان کے ساتھ ہے, نہ یہ اہل کتاب کے ساتھ ہیں, یہ صرف اپنے مفادات کے ساتھ ہی ہیں, یہ صرف اپنے فائدے کے ساتھ ہی, جہاں فائدہ ملے گا اس طرف کو یہ لڑک جانے والے ہیں, تو ان پر بھروسہ نہیں کر سکتے. منافق جو ہے وہ اس کی شخصیت قابل اعتماد نہیں ہوتی ہے, کوئی اس پر بھروسہ نہیں کر سکتا, وہ کسی کا بھی نہیں ہوتا ہے, وہ صرف اپنا ہوتا ہے. تو ایک منافقین کا جو ہے نا وہ ایک کردار اس آیت میں کھل کر کے سامنے آیا. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ تو یہ منافقین کی جو ہے نا کچھ صفتیں بیان ہوئی. فرما رہے اللہ رب العالمین, وَإِذَا, اب دیکھیے آیت کو ایک ایک کچھ الفاظ اس کے اندر سے ہم دیکھ لیتے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, کہ یہ جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, خَلَوْا کا اصل مطلب ہوتا ہے اکیلے میں ملنا, ہے نا. تو خلو عام طور پہ خلو کا فعل آتا ہے عربی کے اندر, تو خلا بھی آتا ہے, خلا بھی, کسی کے ساتھ اگر اکیلے میں ملنا ہو تو اس کے لیے خلا کے بعد جو ایک, یہ ہمارے خاص طور پہ جو عربی زبان کے ہمارے طلبہ ہیں ان کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ خلا کا لفظ جب آتا ہے, یعنی خلا کا فعل جب آتا ہے, تو وہ خلا بھی, اس کا صلہ جو ہے وہ با آتا ہے, خلا بھی, فلاں آدمی اس کے ساتھ اکیلے میں ملا. لیکن یہاں پہ خلا کا صلہ جو ہے نا وہ الا آیا ہے, تو الا ایک, اس کو تضمین کہتے ہیں, کہ کبھی کبھی عربی میں ہوتا ہے تضمین کا لفظ. آپ اس کو اگر کبھی نہ پڑھیں گے بہت ڈیٹیل میں جا کر کے, تو آپ کو تضمین کی ایک بحث ملے گی لغت کے اندر, کہ ایک ہی فعل ہوتا ہے اور ایک فعل کا صلہ تبدیل کر کے اس کے اندر ایک اور فعل کا معنی پیدا کر دیا جاتا ہے. فعل ایک ہی ہوتا ہے لیکن اس کا صلہ تبدیل, صلہ سمجھتے ہیں نا, جیسے اللہ الا وہ جو آتا ہے, یا بھی وہ جو فعل کے بعد آتا ہے اس کو صلہ کہا جاتا ہے. تو اصل میں کہنا چاہیے تھا خلا بھی شیاطینہم کہنا چاہیے تھا, کہ اگر اکیلے میں ملتے ہیں تو, لیکن خلا بھی شیاطینہم نہیں کہا, خلا الا شیاطینہم کہا. تو خلا کا صلہ جب الا لے کر کے آ گئے تو ایک معنی اس کے اندر اور پیدا ہو گئے, الا سے رجاء کے معنی پیدا ہو گئی ہے. شیخ ابن عثیمین نے بھی یہ بات کہی, اور غالباً فتح القدیر میں امام شوقانی نے بھی یہ بات کہی ہے کہ اس کے اندر تضمین کی گئی. جب خلا کا صلہ الا لے کر کے آ گئے تو خلا میں ایک معنی اور پیدا ہو گئے, اور وہ کون سے معنی ہیں؟ وہ معنی ہے رجوع کے, اس کے اندر رجوع کے معنی پیدا ہو گئے. رجاء کا مطلب ہوتا ہے لوٹنا, یعنی خلا الا بنانے سے یہ ہو گیا کہ لوٹ کر کے جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں, اس میں لوٹنے کے معنی پیدا ہو گئے. اس لیے ہم عام طور پہ ورڈ ٹو ورڈ قرآن جب پڑھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ جو بھی ہم اردو میں بولیں گے عربی میں لازماً اس کا کوئی لفظ ہونا چاہیے, تو عربی میں ایسا نہیں ہوتا. بہت ساری چیزیں بٹوین دا لائن ہوتی ہیں. اب اس میں باقاعدہ رجاء کا ایک معنی پایا جا رہا ہے, اور وہ معنی کون ادا کر رہا ہے؟ الا کا لفظ ادا کر رہا ہے, کہ خلا کی صلہ الا نہیں آنا چاہیے تھا, لیکن یہاں پہ الا آیا ہے. تو الا لانے کی وجہ سے ایک بات یہ سمجھ میں آئی
की खला के साथ साथ एक और फेल है जो इसके अंदर इसके माने में इसकी तजमीन हो गई है, इसमें शामिल हो गया। तजमीन का मतलब होता है शामिल कर देना, तो इसके अंदर एक और माना शामिल हो गया है। तो जब हम इज़ा खलो इला शयातीन हिम कहेंगे तो उसका मतलब होगा लौट करके अपने शैतानों के साथ अकेले में होते हैं, यानी लौट करके अपने शैतानों के पास जाते हैं और उनके साथ खलवत इख्तियार करते हैं। खला का मतलब होता है तन्हाई में किसी से मिलना, अकेले में किसी से मिलना। तो जब अकेले में अपने शैतानों से, अपने सरदारों से मिलते हैं तो इनकी जबान, इनका वादा, इनका मौकिफ, इनका ज़ाब्ता बदल जाता है। शयातीनहिम, अपने शैतानों से। देखिए अल्लाह ताला ने रूस आईन भी, उनके जो रूस हैं, उनके जो सरदार हैं, उनके से जाकर के जब मिलते हैं, पर अल्लाह ताला ने एक लफ्ज बोल करके दोनों माना यहाँ पे भी दे दिए। अव्वलन शयातीनहिम कहा, तो शयातीन का एक मतलब ये हो गया कि ये जिनसे मिलने जा रहे हैं वो अच्छे किरदार के लोग नहीं है। पहले जिनसे मिले थे वो तो ईमान वाले, दूसरी तरफ जिनसे मिलने जा रहे हैं ये सरकश लोग हैं, ये अल्लाह ताला से बगावत करने वाले लोग हैं। क्योंकि शैतान का एक मतलब तो होता है जो दूर हो जाए, शतना का मतलब अरबी में होता है बाउदा, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है शतना इजा बाउदा, दूर हो जाना। तो शैतान को शैतान क्यों कहा जाता है, क्योंकि शैतान जो है एक तो उसकी तबीयत इंसान की तबीयत से बहुत मुख्तलिफ है, बहुत दूर है, बहुत अलग है दोनों, और दूसरा क्योंकि उसने गुनाह किया, अल्लाह की नाफरमानी की, बगावत की, तो अल्लाह ताला ने उसको हर खैर से दूर कर दिया। उसके अंदर कोई भी, शैतान के अंदर कोई खैर नहीं पाया जाता, या शैतान को अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से दूर कर दिया है। तो शैतान लफ्ज जो है उसका जो रूट वर्ड है शताना, उसका मतलब होता है बाउदा, दूर हो जाना, क्योंकि ये इंसान से उसकी तबीयत बहुत दूर है और वो अल्लाह ताला की रहमत से और हर तरह के खैर से दूर है, इसलिए उसको शैतान कहा जाता है। और शताना का एक मतलब दूसरा भी होता है, दूसरा माना होता है भड़कना, जैसे शाप और यशीतु, तो आग जैसे भड़कती है, तो शैतान क्योंकि आग से बनाया गया इसलिए उसको शैतान कहा जाता है। लेकिन उलमा ने कहा कि जो पहला माना है वो ज्यादा राजे है, ज्यादा सही है, कि वो अल्लाह ताला की रहमत से दूर हो गया है, वो फिस्क फजूर की वजह से, अल्लाह की नाफरमानी की वजह से और अपने फसाद फैलाने की तबीयत की वजह से अल्लाह ताला की रहमत से दूर हो गया, इसलिए उसको शैतान कहा गया। अरब की जबान में हर वो शख्स जो फितना फैलाने वाला हो, जो मुफसिद हो, जो फसाद फैलाने वाला हो, उसको शैतान कहते थे, चाहे वो शैतान इंसानों में से हो या जिन्नात में से हो। जैसे हमारे यहाँ भी कभी बाज मरतबा होता है, ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन बहुत सारे जो है ना वो माएँ, जब बच्चे बहुत शरारत करते हैं तो कहते हैं शैतानी मत करो, या बहुत शैतान है फला आदमी, तो बच्चा बहुत शैतान है या बहुत शैतानी कर रहा है। तो मकसद ये होता है कि जैसे शैतान जो है वो बहुत फितना फैलाने वाला, बहुत शर फैलाने वाला और बहुत मुफसिद है, फसाद फैलाने वाला है, बिगाड़ फैलाने वाला है, तो फला शख्स अगर बिगाड़ फैला रहा है तो उसको भी शैतान कह दिया जाता था। ये तहरीर व तनवीर बहुत मशहूर तफसीर है, उसके अंदर इब्ने आशूर लिखते हैं वयुतलकु शैतान अलल मुफसिद व मुसीर अश्शर, कि अरब के लोग जो है वो शैतान का लफ्ज इस्तेमाल करते थे फसाद फैलाने वाले के लिए भी और शर फैलाने वाले के लिए भी। तकूल अरबु, अरब के लोग कहते थे फलानु मिन शयातीन व मिन शयातीन अरब, की फला आदमी तो शैतानों में से है और फला आदमी अरबों के शैतानों में से है। इस्तियारतन जो है वो इंसानों को भी शैतान कह दिया जाता था, और यहाँ पर इस आयत के अंदर जो है वो जो मुनाफिकीन के सरदार थे उनको शैतान कहा गया है। अब यहाँ पर जो कुरान मजीद के अंदर कहा गया वह इज़ा खलौ इला शयातीन, इतनी बात पहले हमको समझनी चाहिए कि शैतान जो है वो सिर्फ जिन्नों में से नहीं होता, शैतान इंसानों में से भी होता है और शैतान जिन्नात में से भी होता है, और ये बात आप लोगों को भी पता होगी, बल्कि बहुत मशहूर आयत है आप में से हर किसी को पता होगी, जो हम बतौर दलील पेश कर सकते हैं इस बात के कि शैतान जो है वो इंसानों में से भी होता है। अगर आप लोगों में से कोई मुझे बता दे तो मुझे ज्यादा खुशी होगी। कुरान की एक आयत है जिसके अंदर सूरह, एक जवाब, दो जवाब, आप सब लोगों को माशाल्लाह जवाब पता है ना, हम जो सूरत नास पढ़ते हैं तो हम क्या कहते हैं मिनल जिन्नति वन नास, यानी कुल औदु बिरबिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। तो हम जिन्नात और शैतान, इंसान दोनों में जो है शैतान होते हैं जो वसवसे में डालते हैं। बाकी कुरान मजीद में बाकायदा बाज आयतों के अंदर ये बताया गया है कि शैतान जो है वो सिर्फ जिन्नों में से नहीं होते बल्कि इंसानों में से भी बहुत सारे शैतान होते हैं। अल्लाह ने फरमाया वकदा अली का जअलना लिकुल नबीय्यिन अदुवन शयातीनल इंस वल जिन, कि हमने हर नबी का कुछ दुश्मन बनाए हैं। वो कौन से दुश्मन है? शयातीन।
शैतान जो है वो नबी का दुश्मन होता है। और ये शैतान किन में से होते हैं? इन सिवल जिन, ये इंसानों में से भी होते हैं, जिन्नात में से भी होते हैं। तो शैतान सिर्फ जिन्नात में से नहीं होते, जो असल इबलीस है वो तो जिन्नात में से है। अल्लाह ने उसके बारे में फरमाया है कान अमीनल जिन्नी फफसका अन नबी रब्बी, आगे वो आयत आएंगी सूरह बकरा में, कि जो इबलीस था वो तो जिन में से था, तो जो उसकी ज़ुर्रियत है वो तो जिन में से, लेकिन इंसानों में से भी बहुत सारे लोग शैतान होते हैं, जो सरकश होते हैं बाग, क्योंकि शैतान का मतलब होता है अल्लाह के हुक्म की बगावत करना और लोगों में फितना फसाद फैलाना। तो जो दुनिया में भी ऐसे इंसान होते हैं जो अल्लाह के हुक्म के बागी होते हैं, शैतानों की तरह अल्लाह के हुक्म से टकरा जाते हैं और फिर वो फितना फसाद फैलाते हैं, वो भी इंसानों के शैतान होते हैं। तो इंसानों में भी बहुत सारे शैतान होते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने हर नबी का दुश्मन बनाया है शैतानों को, और ये शैतान इंसानों में से भी होते हैं, जिन्नात से भी होते हैं। तो सवाल ये पैदा हो रहा है कि जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, कि जब ये अकेले में अपने शैतानों के साथ होते तो ये कहते हैं कि हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पर जो शयातीन कहा गया, क्या यहाँ पर जिन्नों के शयातीन मुराद है या इंसानों के शयातीन मुराद है? ये जो कहा गया कि शयातीन किसे अपने अकेले में मिलते हैं, तो यहाँ जिन्नों के शयातीन मुराद है? आपको जवाब दे रहे हैं कि ये जिन्नों के शयातीन मुराद है, इंसानों के शयातीन मुराद है यहाँ पर? जज़ाकुमुल्लाह खैरा, सही जवाब है कि यहाँ पे इंसान, क्यों? क्योंकि जो जिन्नों का शैतान है वो तो हमेशा उनके साथ रहता है। यानी हदीस के अंदर आता है कि शैतान जो है वो तुम्हारी रगों में ऐसे दौड़ता है जैसे खून दौड़ता है। तो जिन्नों के शयातीन के साथ तो ये हमेशा ही रहते हैं, चाहे वो मुसलमानों के साथ हो चाहे वो अपने काफिर दोस्तों के साथ हो। यहाँ पर जो असल में कहा गया कि ये शैतानों के साथ जब अकेले में होते हैं अपने, तो यहाँ शैतानों से मुराद वो इंसानों वाले शैतान मुराद है। और इंसानों में कौन? जो इनके सरदार थे, जिनकी जिनके साथ इन्होंने अपने ताल्लुकात इसलिए बना करके रखे थे कि अगर कभी बाई चांस मुसलमानों को शिकस्त हो जाए तो हम इनसे मिलकर के कह सकें कि भाई हम तो आपके साथ ही थे, वो तो हम बस दिखावे के लिए मुसलमानों के साथ थे, उनकी मस्जिदों में जाके नमाज पढ़ लेते थे, हमारा तो असल ताल्लुक आप ही से था। तो इनको इस बात का क्योंकि खौफ था कि हो सकता है कि ये तबका मुसलमानों पर गालिब आ जाए, तो इनसे भी दरपर्दा ताल्लुकात बना करके रखे हुए थे। और ये कौन थे? इनमें बहुत बड़ी तादाद यहूदियों की थी, बेशतर लोग, यानी ये मुनाफिकीन का असल ताल्लुक यहूदियों से ही था, क्योंकि इनको जरा सा यहूदियों से उम्मीद थी कि शायद ये मदीना पर कभी गालिब आ जाए, मुसलमानों पर गालिब आ जाए यहूदियों के साथ। और ये जो मुनाफिकीन थे, ये क्योंकि अंसार के तबके के थे और अंसार के पुराने ताल्लुकात यानी जमाने जाहिलियत में भी यहूदियों के साथ थे। औस व खजरज के जो अलग अलग कबाइल थे, तो बनु कैनका, बनु नज़ीर, बनु कुरैज़ा, जो तीन बड़े यहूदियों के कबीले थे, इनके आपस में गहरे ताल्लुकात थे। तो इनको ये उम्मीद थी कि हो सकता है कभी यहूद जो है वो गालिब आ जाए, और इनकी पुरानी दोस्तियां भी इन लोगों के साथ थी, तो ये यहूदियों के साथ मिल करके उनको यकीन दिलाते थे कि हम तो मुसलमानों के साथ बस दिखावा कर रहे हैं, असल तो हमारे ताल्लुकात रवाबित और हमारी हमदर्दी और हमारी दोस्ती तो असल में आप लोगों के साथ है। तो वो पहली तबका जो उनके शैतान, जिनको सरदार कहा गया मुनाफिकीन का, वो कौन थे? यहूद थे। और दूसरे नंबर पे जो थे वो मुशरिकीन अरब थे, कि इनका मुशरिकीन अरब के साथ भी बहुत गहरा ताल्लुक था, और उनसे भी दरपर्दा ये जो है अपना होमवर्क लेते रहते थे और ये कोशिश करते थे कि इस तरह से उनके एजेंडे को जो है वो मुसलमानों के दरमियान फैलाया जाए। और तीसरे नंबर पे खुद इन मुनाफिकीन के जो बड़े सरदार थे, वो भी, यानी जो इनके अपने मुनाफिकीन में से बड़े सरदार थे, ये उनके साथ भी जब मिलते थे तो कहते थे छोटे मुनाफिक लोग कि हम तो असल में आप ही के साथ हैं, वो तो हम बस उनको दिखावा कर रहे हैं उनके सामने। बाज़ एक जो है मुफस्सिरीन ने ये भी दावा किया, इमाम ज़हाक़ वगैरह ने, कि यहाँ पर काहिन लोग मुराद हैं। इमाम ज़हाक इब्नु साइब, इनके इनका एक कौल है, ग़ालिबन इमाम फतुल कदीर में इमाम शौकानी ने लिखा है कि जो काहिन लोग होते थे, जो ज्योतिषी होते हैं वहाँ के, वो उनके साथ जब मिलते थे तो उनसे कहते थे कि हम तुम्हारे साथ में। लेकिन ज़्यादा सही बात यह है कि यहाँ पर जो यहूद के उलमा और यहूद के लोग जो पावर वाले लोग थे, वो मुराद हैं, मुशरिकीन मुराद हैं। और खुद दो दूसरे मुनाफिकीन थे कि आपस में ये जब मुसलमानों के साथ होते थे तो खूब उनकी बात करते थे, और मुनाफिकीन जब अकेले में अपने आपस में डिस्कस कर रहे होते थे तो हम कहते थे हम तो तुम्हारे साथ हैं, हम लोग आपस में उनके साथ नहीं हम लोग। तो एक और चीज जो है वो बड़ी इसके अंदर दिलचस्प है, ये देखिए, मैं इससे पहले भी बलागत के हवाले से ये बात आप लोगों को बता चुका हूँ कि ये जब अहले ईमान से मिलते थे तो अहले ईमान से इन्ना माकुम नहीं कहते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं। अहले ईमान से क्या कहते थे? आमन्ना, हम ईमान ले आए। और जब अपने शैतानों से मिलते थे, सरदारों से, तो क्या कहते थे? इन्ना माकुम, हम तुम्हारे साथ हैं।
अब दो चीजें, पहला पहली चीज तो ये कि आमन्ना क्या है, फेल है, जुमला फेलिया है, और इन्ना माकुम क्या है, जुमला इस्मिया है, यानी आमन्ना जो है वो जुमला फेलिया है और इन्ना माकुम जो है वो जुमला इस्मिया है। और मैंने आप लोगों को इससे पहले कई मरतबा बताया है कि जुमला फेलिया और जुमला इस्मिया में बड़ा गहरा फर्क होता है। क्या फर्क होता है वो आप मैंने कोई बताएगा, याद है किसी को? आमन्ना जो है वो जुमला फेलिया है और इन्ना माकुम जुमला इस्मिया है। हाँ, ताकीद, क्या ताकीद? इस्मिया ज्यादा स्ट्रांग होता है। हाँ, ये किसी हद तक के सही जवाब है, वो तो है। मैं नहवी को नहीं पूछ रहा हूँ, मानी के बात से पूछ रहा हूँ। जुमला फेलिया फेल से स्टार्ट होता है, ये तो ठीक है, वो तो अलग ही जवाब भी पूरे तौर पर सही नहीं कि फेल से स्टार्ट होता है हमेशा, जुमला फेलिया कभी इसम से भी स्टार्ट हो सकता है। हाँ, जुमला इस्मिया में ज्यादा वसत होती है, ये सही जवाब है। तो कि ये कि आमन एक जुमला, इस जुमला फेलिया इसको हम लोग बलागत की जबान में कहते हैं कि आमन्ना जो है वो हदूस पे दलालत करता है, यानी जुमला फेलिया जो है वो हदूस पे दलालत करता है, और जुमला इस्मिया जो है वो सबूत पे दलालत करता है। यानी एक काम हुआ तो हम कहेंगे, जैसे हम कहते हैं आमना फला आदमी ईमान ले आया, तो ईमान लाया, हो सकता है कि वो वक्ती तौर पर ईमान ला करके फिर छोड़ दिया उसने ईमान, लेकिन जब हम कहते हैं फुलान मोमिनुन, फला आदमी मोमी है, इसका मतलब वो ईमान पर साबित है भी। तो जुमला इस्मिया में सबूत के माने पाए जाते हैं और जुमला फेलिया में हदूस के माने पाए जाते हैं। तो अहले ईमान के लिए जो जुमला इस्तेमाल करते थे वो बहुत कोई ऐसा जुमला नहीं होता था कि उसके अंदर बहुत अपने ईमान को, यानी बहुत दावेदारी करके उनसे बहुत मोहब्बत जताना मकसूद है, बस उतना कह देते थे आमन्ना ईमान लेकर के आगे। लेकिन क्योंकि इनका ज्यादा रुझान कुफर वालों की तरफ था, सरदारों की तरफ अपने ज्यादा रुझान था, तो वहां जब जाते थे तो बड़ी मोहब्बत वाली बात करते थे, इन्ना माकुम हम तुम्हारे साथ हैं, है ना। और जुमले भी देखिए दोनों में फर्क है, इनको बस बता रहे कि हम भी ईमान ले आए हैं, लेकिन जब वहां जा रहे हैं तो वहां असली मोहब्बत का इजहार हो रहा है, वहां असली मोहब्बत का इजहार हो रहा है, इन्ना माकुम हम तुम्हारे साथ हैं, बड़ी उनसे मोहब्बत, और फिर जुमला इस्मिया इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी ज्यादा वहां पर अपनी मोहब्बत का सबूत दे रहे हैं, अपने ताल्लुकात का सबूत दे रहे हैं। अहले ईमान के लिए आमन्ना का लफ्ज बोल रहे हैं। तो इसकी क्या वजह, क्योंकि इनका एक वजह तो ये कि इनका ज्यादा रुझान क्योंकि काफिरों ही की तरफ था, ये तो बस मजबूरी में इनको जबान से आमन्ना बोलना पड़ रहा था, क्योंकि अब मुसलमान यहाँ पर गालिब थे, ताकत वाले थे, तो उनसे टकराव करके ये नहीं रह सकते थे, तो मजबूरी में इनके सामने ईमान का दावा करना पड़ता था, वरना असल तो इनके दिल में कुफ्र था। तो इनका ज्यादा रुझान काफिरों ही की तरफ था, यहूदियों की तरफ ज्यादा रुझान था, मुशरिकीन की तरफ इनका रुझान ज्यादा था, इसलिए उनसे जो जुमला बोलते थे उसमें ज्यादा मोहब्बत का इजहार होता था, इन्ना माकुम हम तुम्हारे साथ हैं, और मुसलमानों को तो बस यकीन दिलाना था कि हम तुम्हारे साथ हो, इन आमन्ना हम ईमान लेकर के आ गए। तो वो इससे एक उनके जरा सा तबीयत के रुझान की भी एक बात हमको समझ में आती कि इनका रुझान ज्यादा यहूदियों की तरफ और मुशरिकीन की तरफ इनका रुझान ज्यादा था, इसलिए उनके लिए जो हमने इस्तेमाल किया वो सबूत वाला जुमला कि इन्ना माकुम हम तुम्हारे साथ हैं, और मुसलमानों की तरफ उनको इतना रुझान नहीं था। तो बस अच्छा, एक बात ये भी थी कि अहले ईमान को तो बस ये तालीम दी गई थी कि जो भी तुमको कह दे कि ईमान लेकर के आए फिर तुमको उसके साथ मोमिन वाला मामला करना है, तो उनको बहुत ज्यादा यकीन दिलाने की जरूरत नहीं थी। भाई अहले ईमान से कहा गया जिसने जबान से ईमान का इकरार कर लिया फिर उसको तुमको मोमिन मानना ही है और उसके साथ सुलूक मोमिनों वाला करना है, लेकिन ये जो काफिर है वो तो जाहिर सी बात है आसानी से भरोसा इन पे करने वाले नहीं थे, काफिरों को भी इन पे भरोसा नहीं था, जैसे ये मुनाफिकाना किरदार के लोग थे ना, तो ये देख रहे थे अगर ये मुसलमानों से झूठ बोल सकते हैं तो हमको भी धोखा दे सकते हैं। तो मोमिन आदमी के लिए जैसे अल्लाह के नबी सल्लम से कहा गया कि वो फला आदमी मुनाफिक है, खासतौर पर अब्दुल्ला इब्न उबई के बारे में बाज़ मरतबा इस तरह की बातें आ गई कि इसको कत्ल क्यों ना कर दिया जाए, तो अल्लाह ने फरमाया नहीं, वो ईमान का दावा उसने कर दिया, उसको कत्ल अगर करेंगे तो लोग ये कहेंगे मोहम्मद जो है वो अपने साथियों को कत्ल कर रहे हैं। तो अहले ईमान की तरफ से अपनी हिफाजत के लिए तो इतना ही बोल देना काफी था, आमन्ना हम ईमान लेकर क्या गए, इनको पता चल गया कि हमने ईमान का दावा कर दिया है, अब मुसलमान जो है वो हमारा कुछ बिगाड़ेंगे नहीं, वो हमको तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे, वो हमको कत्ल नहीं कर सकते, वो हमको कोई सजा नहीं दे सकते, क्योंकि हमने उनके सामने ईमान का दावा कर दिया और उनका उसूल ये है कि जिसने कह दिया आमन्ना अब उसके साथ मोमिनों वाला सुलूक करना है। पर ये दूसरी तरफ तो मुशरिकीन है ना, ये आसानी से यकीन करने वाले नहीं थे, इनको पता था कि ये मुनाफिकीन किरदार के बहुत ढीले, उनको ज्यादा यकीन दिलाना था, मुशरिकीन को यकीन ज्यादा दिलाना था, इसलिए उनके लिए जो जुमला इस्तेमाल करते थे उसमें उसमें सबूत का, उसमें कुर्बत का, उसमें अपने उनके साथ होने का यकीन ज्यादा दिलाते थे, इन्ना माकुम कि हम तो तुम्हारे साथ हैं। ये इस तरह की बारीकियां देख, यानी बलागत किसको कहते हैं, बलागत जो हम कहते हैं कुरान मजीद बहुत बलीग कलाम है, तो बलागत इसी को कहते हैं कि हर जुमला
मुक्तजाए हाल के मुताबिक हो कि सिचुएशन जिस बात की डिमांड कर रही है उसके हिसाब से जुमला इस्तेमाल किया गया। अहले ईमान के साथ जो सिचुएशन थी वो तो ये थी कि इनके सामने अगर हमने ईमान का दावा कर दिया तो ये फिर हमको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, तो इनको सिर्फ आमन ना बोल लेना काफी है या इनकी परेशानियों से, इनकी तरफ से होने वाली तकलीफों से हम बच जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ मुशरिकीन है, इनके सामने ये बोल करके नहीं बचेंगे हम कि हम ईमान नहीं लाए, इनको जरा ज्यादा यकीन दिलाना पड़ेगा, ये हमारे ऊपर जल्दी यकीन करने वाले नहीं है, तो इनसे जरा ज्यादा कुर्बत का इजहार हो रहा है कह करके इन्ना माकुम, कि तुम टेंशन मत लो, कभी हमको वहां पे मस्जिद में देख लेते हो या अहले ईमान के साथ देख लेते हो, हकीकत में तो हम तुम्हारे ही साथ हैं। तो समझ में आया ये फर्क, तो ये फर्क जो है इसको मलहूज रखना चाहिए, आमन्ना और इन्ना माकुम। इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन, हम तो बस इस्तेहजा कर रहे हैं, हम तो बस इनका मजाक उड़ा रहे हैं। इस्तेहजा का मतलब क्या होता है, ये मैंने जरा नीचे लिखा है इसको, इस्तेहजा का मतलब होता है, ये इमाम तबरी ने, इब्ने जरीर तबरी बहुत मशहूर है, इनकी तफसीर तबरी है बल्कि जो सबसे जखीम और सबसे मारूफ तफासिर जो पुरानी उसमें से, कहते हैं मान अल इस्तेहजा फी कलाम अल अरब, अरब के कलाम में इस्तेहजा का लफ्ज जब कहा जाता है, हम आमतौर पर उसका तर्जुमा करते हैं मजाक उड़ाने से, तो मजाक कैसे उड़ाया जाता है, इस्तेहजा किसको कहते हैं, कहते हैं अरब के कलाम में जब इस्तेहजा का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है तो उसका मतलब होता है इस्तेहजा इजहारुल मुस्तहजी लिल मुस्तहजई बिही मिन अल क़ौलि वल फ़िलि मा युर्ज़ीही व युवाफ़िक़ुहु ज़ाहिरन, कि इस्तेहजा क्या होता है कि जो मजाक उड़ाने वाला है वो उस शख्स के सामने जिसका वो मजाक उड़ा रहा है, मुस्तहजई बिही यानी जिसका वो मजाक उड़ा रहा है, तो मजाक उड़ाने वाला मजाक जिसका वो उड़ा रहा है उसके सामने कोई ऐसी बात कहता है या कोई ऐसा काम कर रहा होता है जिसकी उसको बहुत पसंद आए, सामने वाले का मैं मजाक उड़ाना चाहता हूं तो मैं कोई ऐसा काम कर रहा हूं कि सामने वाला मुझ उस काम को बहुत पसंद करे, मैं कोई ऐसी बात कहूं जो उसको जाहिरन उसको लग रहा है कि बहुत अच्छी बात है, वह बिदालिका मिन क़ीलिही व फ़ीलिही मुअर्रिसुहु मसाअतन बातिना, लेकिन मैं जो काम कर रहा हूं या जो फेल मैं कर रहा हूं या जो बात मैं कह रहा हूं अंदर से मेरे यह है कि इस बात से मुझको नुकसान पहुंचाना है इसको, सामने तो मैं उसको बहुत अच्छी बात कर रहा हूं लेकिन वो जो अच्छी बात मैं उससे कर रहा हूं या जो अच्छा काम मैं उसके सामने कर रहा हूं अंदर मेरे यह कि मुझे इसको नुकसान पहुंचाना है उस काम के जरिए से, तो ये मजाक उड़ाना है, अरब की जबान में इस्तेहजा इसको कहते हैं कि बजाहिर कोई ऐसा काम किया जाए कि सामने वाले को लगे अरे ये तो मेरा बहुत खैरखा है, ये तो मुझको फायदा पहुंचाने वाला है, पर उस काम के जरिए से मैं फायदा नहीं पहुंचाना चाह रहा, मैं तो दिल में मेरी ये कि इस काम के जरिए से मैं इसको नुकसान पहुंचाऊंगा। तो अरब के कलाम में इस्तेहजा जब कहा जाता है तो ये माना होता है, वो कभी आपने देखा होगा ना कि मजाक के तौर पे, एक पहले ये मजाक बहुत होता था कि वो 100 रुपए की या 5 रुपए की या 2 रुपए की नोट जो है वो किसी ने बांध दी है और वो रास्ते में पड़ी हुई है और वो आदमी उठाने के लिए जा रहा है, उसको लगता है मेरा तो फायदा हो गया, 100 रुपए की नोट मुझे मिल गई और अचानक खींच ली तो वो जो है शर्मिंदा हो गया, तो उठाना चाहता था, बज़ाहिर उसको दिखा रहा था कि तुम्हारा फायदा है 100 रुपए में, और वो जैसे ही उठाने गया वैसे क्या हुआ, उसको खींच लिया, है ना, वो या वो आपने देखा होगा जो तुर्की जो आइसक्रीम बेचने वाले होते हैं, वो आप सामने आपके आइसक्रीम करते हैं और आपको लगता है कि अब वो आइसक्रीम आपको दे रहा है खाने के लिए और जैसे ही आप हाथ बढ़ाते हो गायब कर देते हैं, इसी को इस्तेहज़ा कहते हैं ना, मजाक उड़ाना कि कोई काम ऐसा करना या कोई फेल ऐसा करना या कोई बात ऐसी करना कि सामने वाले को लगे ये मेरा बड़ा खैरखा है, ये मुझको फायदा पहुंचाना चाह रहा है लेकिन दिल में क्या है कि मैं आखिर में इसको इसका नुकसान मुअर्रिसुहु मसाअतन बातिना, आखिर ये होगा कि मैं इस काम से इसको नुकसान पहुंचा दूंगा, बज़ाहिर मैं उसको ये कर रहा हूँ, उसको ये समझ में आ रहा है कि मैं उसका बड़ा खैरखा हूं लेकिन आखिर में नतीजा ये निकलेगा कि मैं उसको नुकसान पहुंचाने वाला हूं। तो ये जो कहते थे इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, अहले ईमान से तो हम सिर्फ मजाक कर रहे हैं, यानी हम तो उनके सामने ईमान जाहिर कर रहे हैं और ये अहले ईमान धोखे में पड़े हुए कि हम ईमान लेकर के आ गए, लेकिन हकीकत में जब मौका आएगा जब नतीजा आएगा तो देखना ये जो हम ईमान का इनको बहकावा दिए हुए ये इनके लिए नुकसान पहुंचाने वाले हैं। तो ये यकीन दिलाते थे कि हम जो ईमान का दावा कर रहे हैं और हमारे ईमान के दावे की वजह से अहले ईमान धोखे में पड़े हुए, तो ये बस हमारा जाहिरी दावा है, हम तो इनके साथ खेल कर रहे हैं, हम तो इनको बहकावे में डाले हुए हैं, अभी तो हम जाहिर में ये कर रहे हैं, इनको लग रहा है कि मुनाफिकीन हमारे साथ हैं और हमारी मदद करेंगे लेकिन जब मौका आएगा तो देखना फिर हम इनको कैसे चकमा चखाते हैं। तो वो इस्तेहजा इसको कहा गया कि जो अपने सरदारों से कहते थे कि हम इस्तेहजा कर रहे हैं, इसका ये मतलब होता था कि बजाहिर इनको लग रहा है कि हम इनके साथ में लेकिन हकीकत में हम इनके साथ नहीं है, बस हम मौके की तलाश में ही जैसे ही मौका मिलेगा हम इन पर पलट करके वार करने वाले, तो इसको इस्तेहजा कहा गया। इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, कि हम तो इनके साथ खेल कर रहे हैं, इनको बहकावे में डाले हुए।
फतुल कदीर में इमाम शौकानी एक बड़ी बात कही, अच्छी बात कही है। उन्होंने कहा कि ये जो ये कहते हैं कि जब इनको क्यों जरूरत पेश आई है कहने की कि अब हम जो है वो तुम्हारे साथ में, कि ये जब अपने सरदारों के पास होते हैं तो इनके सरदार इनसे पूछते हैं कि मा बालुकुम इज़ा लकीतुमुल मुस्लिमीन वफ़क्तुमुहुम, कि ये तुम जब मुसलमानों के साथ होते हो तो तुम उनकी हिमायत क्यों करते हो, हमेशा उनकी मुआफ़त में क्यों रहते हो। तो उनको जवाब, यानी सरदार जो है वो भी इनके बारे में डरे हुए कि ये सही में तो ईमान वालों के साथ नहीं है, तो जब ये अपने सरदारों के पास जाते हैं तो इनके सरदार इनसे पूछते हैं कि भाई तुम वाकईतन हमारे साथ हो, कि ऐसा तो नहीं कि अंदर अंदर तुमने ईमान कबूल कर लिया है और मुसलमानों के हमदर्द बन गए और हमको झूठा धोखा दे रहे हो। यानी धोखेबाज आदमी जो होता है उससे उसके अपने लोग भी उस पर एतबार नहीं करते ना, तो इनके सरदार जो है वो इनसे पूछते हैं कि धोखा तुम हमको तो नहीं दे रहे कहीं पर, ऐसा तो नहीं कि तुम वाकईतन मुसलमानों के साथ में और हमको धोखा दे रहे हो और हम सोच रहे हैं कि हमारे साथ में मुसलमानों को धोखा दे रहे हो। तो इनसे सवाल किया जाता है, जब इनसे सवाल किया जाता है तो ये कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन फी तिल्कल मुआफ़िका, कि वो जो हम तुम देखते हो कि हम मुसलमानों की मुआफ़िकत कर रहे हैं उसमें तो हम बस उनका मजाक उड़ा रहे हैं। लम तकुन बवातिनुना मुआफ़िकतन लहुम वला माइलत इलैहिम, जो हमारा बातिन है वो मुसलमानों की मुआफ़िकत नहीं करता और ना हमारा बातिन उनकी तरफ माए। तो इमाम शौकानी ने कहा है कि कअन्नहु जवाब सुआली मुकद्दरिन मुकद्दरिन, कि एक सवाल है इसके अंदर मुकद्दर है कि इनसे पूछा जाता है कि तुम हमारे साथ में हो कि उनके साथ में हो, किसके साथ में हो, तो उसके जवाब में ये बात कहते हैं कि नहीं हम तो असल में आपके साथ में हैं, उनके साथ तो हम बस मजाक करते हैं। अल्लाह ताला ने वही उनका मिजाज जो है कुरान मजीद में कुछ दूसरी आयतों में भी बयान फरमाया, फरमाया मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, सूरह निसा की आयत नंबर 143 में फरमाया कि ये मुनाफिकीन जो है ना वो मुज़ब्ज़ब है, मतलब शुरू में मैंने बताया कि तज़ब्ज़ुब के शिकार है, कन्फ्यूजन के शिकार है, ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, वो ना इस तरफ है ना उस तरफ है, ये कहते तो दोनों को है कि हम तुम्हारी तरफ है लेकिन सही बात है कि नहीं इस तरफ है नहीं वो उस तरफ है। एक जगह और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अल्लदीन तरबसूना बिकुम इन कान लकुम फतहुम मिन अल्लाह قالوا الم نكن معكم, कि ये तो बस तुम्हारे बारे में इंतजार करते रहते हैं कि तुमको कोई मुसीबत पहुंचे कोई परेशानी पहुंचे, फइन कान लकुम फतहुन, लेकिन अगर अल्लाह ताला की तरफ से तुमको फतेह मिल जाती है قالوا الم نكن معكم, तो या करके आपसे कहेंगे الم نكن معكم, कि क्या हम तुम्हारे साथ नहीं थे, क्या तुम्हारी मदद नहीं की, तुम्हारे साथ जंग में नहीं गए, क्या हमने तुमसे कहा नहीं था जब फला जगह पे मिले थे कि हम ईमान लेकर के आएंगे। और इन कान अल काफिर नसीबन قالوا الم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين, और अगर जब काफिरों को कोई मामला पहुंचता है तो कहते हैं क्या हमने, हाँ, और अगर काफिरों को थोड़ा सा गलबा मिल जाता है तो ये कहते हैं कि क्या हमने तुमको मुसलमानों से बचाया नहीं था, अलम नस्ताहविज अलैकुम, तो कहते हैं कि क्या हम तुम पर गालिब ना आने लगे थे और क्या हमने तुम्हें मुसलमानों से बचाया नहीं था। यानी जब काफिर बच जाते हैं तो कहते हैं देखो हमने तुम्हारी मदद की तुमको मोमिनों से बचा लिया, और जब मुसलमानों को फतेह मिलती है तो कहते हैं हम तुम्हारे साथ थे। तो ये दोनों तरफ रहते हैं, जिसकी तरफ फतेह रहती है जिसकी तरफ गलबा रहता है ये उसकी तरफ हो जाते हैं। तो ये कुरान मजीद की मजीद जो आयतें हैं वो इस काफिर इन मुनाफिकों के उस किरदार की वजाहत कर रही हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है जो काफिरों के मुनाफिकों के इस मिजाज को बहुत खूबसूरती के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, हदीस के अंदर सही मुस्लिम की रिवायत है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मसलुल मुनाफिकी का मसल शअतिल आइरा बैनल गनमैन तईरु इला हाज़िही मर्रतन व इला हाज़िही मर्रतन, अल्लाह के नबी फरमाते हैं हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, वो कहते हैं कि अल्लाह ने फरमाया कि मुनाफिक की मिसाल बकरी की तरह है, यानी मुनाफिक जो है वो बकरी की तरह होता है। कौन सी बकरी? ऐसी बकरी अलआइरा बैनल गनमैन, कि जो दो रेवड़ों के दरमियान दो गल्लों के दरमियान मारी फिरती है, कभी इस रेवड़ में चढ़ी जाती कभी उस रेवड़ में चढ़ी जाती है, यानी दो रेवड़ चल रहे हैं। अब इस बकरी को पता नहीं कि मैं किस रेवड़ का हिस्सा हूँ, तो कभी इस रेवड़ में हो जाती कभी उस रेवड़ में हो जाती है। तो यही मिसाल मुनाफिक की है, इधर फतेह दिखती है तो इस तरफ हो जाते हैं, उधर फतेह दिखती है तो उस तरफ हो जाते हैं। तो ये हदीस से भी जो है वो मुनाफिकीन के एक इस मिजाज की तशरीह होती है। एक बात बड़ी अहम इसमें बोलना समझ में आती है मुनाफिकीन के इस किरदार से कि मुनाफिक जो है ना वो हमको तो ये मिजाज देख करके लग रहा है कि बहुत पस्त किरदार के लोग हैं, बहुत बद किरदार लोग हैं, जिनका कोई उसूल जाबता नहीं है, ये बस फायदे के गुलाम है। पर मुनाफिकों के हिसाब से वो अपने हिसाब से इसको डिप्लोमेसी समझते थे, यानी जो झूठ बोलने वाला होता है ना, बाद मतलब झूठ बोलने वाला जो है ना वो झूठ को गुनाह नहीं समझ रहा होता है,
वो झूठ को सियासत समझ रहा होता है, वो झूठ को फनकारी समझ रहा होता है, वो समझ रहा होता है झूठ बोलना भी एक फन है और वो मुझे आता है, वो समझ रहा होता है। इवन ही बहुत सारे लोग झूठ को डिप्लोमेसी का नाम देते हैं, झूठ को जो है वो फनकारी का नाम देते हैं कि देखो हम इतना डिप्लोमेसी हमारे अंदर है और इतने फनकार हम है कि हम दोनों तरफ से फायदा उठा रहे हैं। तो ये फनकारी नहीं है, ये इस तरह से आदमी अपने मफादात का गुलाम बन जाए, उसका कोई उसूल ना हो, जिंदगी गुजारने के लिए कोई उसका जाब्ता ना हो, बस वो फायदे के हिसाब से अपनी पार्टी तब्दील करता रहे और दल बदलू बना रहे, ये कोई बहुत आला किरदार शख्सियत ऐसी नहीं हो सकती है। उसूल पसंद आदमी, यानी उसूल पसंदी जो है ना, वो इंसान की शख्सियत को वकार बख्शती है। उसूल पसंद आदमी बाज मरतबा ऐसा होता है कि काफिर भी बाज मरतबा उसूल पसंद होता है ना, तो वो उसकी उसूल पसंदी बाज मरतबा वो मुतासिर करने वाली होती है। लेकिन जो मुनाफिक है ये कुफर के साथ भी इसका मामला ऐसा ही है कि वो कुफर के साथ भी ईमानदार नहीं है, कुफर के साथ भी उसका ताल्लुक ईमानदाराना नहीं है, तो वो ये फनकारी नहीं है कोई। यानी खास तौर पे जो इस तरह की शख्सियत के लोग होते हैं वो समझते हैं कि हम बड़े माहिर आदमी हैं, कि हम जो है वो हर तरह के लोगों से तबकात से ताल्लुकात रख करके सबसे फायदा उठा सकते हैं। हालांकि ये महारत नहीं है, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया कि सही रिवायत है अल्लाह के नबी सल्लम की, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सही बुखारी की रिवायत है, तजीदु मिन शर्रिन नास यौमल क़ियामा इंदल्लाहि ज़ल्वजह, कि कयामत के दिन अल्लाह के यहाँ सबसे बदतरीन जिस आदमी को आप पाएंगे, शर यानी सबसे बदतरीन आदमी, सबसे बदतरीन आदमी जो कयामत के दिन मिलेगा वो कौन होगा, ज़ल्वजह दो चेहरों वाला, अल्लज़ी याती हाउलाई बिवजहिही व याती वहाउलाई बिवजहिही, जो एक आदमी के पास एक दूसरा चेहरा लेकर के आता है, दूसरे आदमी के पास दूसरा चेहरा लेकर आता है, इनके पास जाता है तो उनकी बुराई इनकी तारीफ, इनके पास जाता है तो इनकी बुराई इनकी तारीफ उनकी बुराई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कोई फनकारी नहीं करार दिया, ये कोई आर्ट नहीं है, ये कोई बहुत अच्छी चीज नहीं है कि आदमी को लगे कि मैं तो बड़ा माहिर हूँ और मैं ताल्लुकात की सियासत अच्छे से जानता हूँ और उसको निभा ले जाता हूँ और सबके साथ मेरे ताल्लुकात अच्छे हैं, ये कोई अच्छी चीज नहीं है, ये किरदार की पस्ती है, ये बदकिरदारी है, ये कैरेक्टर का दोगलापन है, ये दोरंगी है, और ये दोरंगी किसी भी शख्सियत में अच्छी चीज नहीं होती है। अल्लाह ने दोरंगी जो एक बड़ा मशहूर शेर है कि दोरंगी छोड़ दे, एक रंग हो जा, सरासर मोम या फिर संग हो जा, चेंज मत होते रहो, एक रंग में रहो, एक अपने उसूल जाब्ते पे कायम रहो, चेंज मत होते रहो। तो ये जो ये इसको किसी को ये नहीं समझ, अच्छा ये मुनाफिकीन को भी तो यही लगता था ना कि हम बड़े जहीन हैं, वो जो इससे पहले वाली आयत में कहा गया कि जब इनसे कहा जाता है ईमान लाओ तो ये कहते थे अनुमिनु कमा आमन सुफहा, कि हम एक बेवकूफों की तरह ईमान नहीं लाएंगे, तो उनको लगता था कि ये जो हम दो चेहरों के साथ दो लोगों से मिलते हैं ये हमारी जहानत है, तो ये जहानत नहीं है, ये बदकिरदारी है, ये पस्त हिम्मती है, ऐसा आदमी जो है वो लूज कैरेक्टर वाला आदमी है जिसका अपना कोई दीन धर्म नहीं होता है, बस वो अपने फायदे के हिसाब से अपना रंग तब्दील करता रहता है। तो ये गिरगिटों वाली जिंदगी है, इंसान उसूल पसंद होना चाहिए और उसको सामने हक बात आए तो हक बात कबूल करने वाला वो होना चाहिए, ना ये कि उसके नजदीक बस वही बात अहम है जिससे उसका फायदा हो रहा हो। तो ये लोग समझते थे कि हम बहुत फनकार हैं, ये इसको अपनी जहानत समझते थे, ये इसको अपना आर्ट समझते थे, इनको इस पर बड़ा फख्र था कि हम तो ज़हीन लोग हैं। अल्लाह के रसूल सल्लम ने बताया, अल्लाह ताला ने भी बताया कि ये आर्ट नहीं है, ये फनकारी नहीं है, ये जहानत नहीं है, ये किरदार का दोगलापन है, ये बदकिरदारी है, दोगले लोग अच्छे नहीं होते हैं। अल्लाह के नबी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कयामत के दिन बदतरीन हालत में यही दोगले लोग होंगे, खासतौर पर वो दोगले लोग जो झूठ लगा करके आपस में एक दूसरे को लड़ाते हैं और सिर्फ अपना फायदा हासिल करते हैं। तो ये इस आयत की तशरीह हुई। अगली आयत जो है अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून, इनको लग रहा है कि ये अहले ईमान का मजाक उड़ा रहे हैं, हकीकत ये है कि अल्लाह ताला इनके साथ मजाक कर रहे हैं, अल्लाह ताला इनका इस्तेज़ा कर रहे हैं, व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून, और अल्लाह ताला ने इनको इनकी सरकशी में छोड़ करके रखा हुआ है, ढील दे के रखी हुई जहां पर ये अंधेरों में टामक टोइयां मार रहे हैं, इनको समझ में नहीं आ रहा कि इनको कहाँ जाना है। देखिए अब ये आयत जो है वो बड़ी अहम है, खास तौर पे एक तो इस्तेहज़ा जो है इसकी निस्बत अल्लाह ताला की तरफ की गई है, तो क्या इस्तेहज़ा की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ करनी चाहिए, क्या इस्तेहज़ा जो है वो अल्लाह ताला की सिफत है, ये बहस बहुत अहम है, क्योंकि कुरान मजीद में ऐसी बहुत सारी सिफात आई हैं जिनको बज़ाहिर हम ये समझते हैं कि ये सिफतें अच्छी नहीं है, इस्तेहज़ा कोई अच्छी सिफत नहीं है, मकर कोई अच्छी सिफत नहीं है, खदा धोखा देना कोई अच्छी सिफत नहीं है, लेकिन हम देखते हैं कुरान मजीद में इन सिफतों की निस्बत इन अफ़आल की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ की गई है।
तो क्या ये निस्बत दुरुस्त है, अल्लाह ताला की तरफ ही निस्बत कर सकते हैं, क्या ये सिफात अल्लाह ताला के लिए साबित है। और ये एक जरा सा इल्मी बहस है, और क्योंकि हमारा वक्त खत्म होने वाला है, अगर इस बहस को मैं अभी यहाँ छेड़ दूँ तो मेरे ख्याल से मैं उसको पूरा नहीं कर सकूंगा। 10:30 तक के मुझे दर्स खत्म करना था, बल्कि जरा सा मेरे गले में दर्द शुरू ही हो गया है, तो मेरे ख्याल से मैं यहीं पर अपना दर्स खत्म करता हूँ। अकुल्लु कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तग़फिरूहु इन्नहु गफूरुर रहीम। वआखिरु दावाना अन्निल हम्दुलिल्लाहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।